कोडीन कफ सिरप मामले में दूसरी बड़ी गिरफ्तारी हुई है। मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के पिता भोला प्रसाद को गिरफ्तार किया गया है। झारखंड की शैली ट्रेडर्स का मालिक भोला प्रसाद को सोनभद्र पुलिस ने कोलकाता एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया। भोला प्रसाद थाईलैंड भागने की फिराक में था। भोला प्रसाद के नाम पर रजिस्टर्ड शैली ट्रेडर्स से ही शुभम जायसवाल कह रहा था कोडीन कफ सिरप की तस्करी कर रहा था। दरअसल यूपी पुलिस ट्रांजिट रिमांड पर भोला प्रसाद को ला रही है अब सोनभद्र। रॉबर्ट्सगंज थाने से भेजा जाएगा जेल। अमित सिंह टाटा के बाद दूसरी सबसे बड़ी गिरफ्तारी।